So, hi, I'm Vaibhav, and I'm interning in AWS as a solution architect intern. And my work includes working with directly with the customers like Swiggy, Uber Eats, and all. And in my free time, I contribute in open source. So I contribute in Facebook, Google, Postgresia, Koala. Everywhere I'm known as Vaibhav Singh 97, and I know AWS, Docker, Golang, Android, React, JS, Python, Java, Kotlin. So the first question is why you should learn AWS, or why you should learn Google Cloud, or why you should learn Azure. So for AWS, AWS is the fastest cloud platform on the planet. AWS has a 80 to 90% market share. After that, Microsoft Azure comes, and after that, Google Cloud. Not a Google Cloud, Alibaba Cloud actually. Alibaba Cloud is growing really fast among China, and they are seeking to expand all over the world. More and more organizations outsourcing their ITs to AWS. So recently, Swiggy, Paytm, Uber Eats all moved to AWS platform just because of scalability, cost. Like because AWS is quite low cost thing on the cloud, and they are very optimized in performance. So yeah, and so basically, if you do AWS certification, you will get top jobs in the market, and start from like 12 CDP for the session. If you do AWS certification, like they are value in the market, and Amazon itself hire you if you are very good, like really good in the AWS. So there are total 36 certification available. And yeah, so basically Amazon has 3,235 services, AWS Cloud. So I think so everyone after signing in landed to the AWS console homepage. And you have already, I think most of you try to explore the AWS, and you will see the group, major group section like compute, storage, mobile app migration. You have seen these categories, but inside these categories, like there are 3,235 services. So let's talk about sometime about certification. So there are, like this is the tier certification, like state tier certification, professional specialty. So how many of you interested in DevOps? Or like first of my question is, who knows about DevOps? Like what DevOps is, and I even know about what is DevOps, or anyone has an interest in DevOps or something. Pardon please. Interest hai, lekin what's the definition of DevOps? Like what is the role of DevOps in the industry or in a organization? Yeah. So basically, DevOps help developers a lot. Without DevOps, like developer life is very, very hard. So yeah. So basically, first you have to clear, like before this association tier, there is a cloud practitioner certification for those who are just starting into AWS and just to know around, go around the AWS thing. So first is cloud practitioner certification, then comes the certificate developer associate, certificate SysOp administrator associate, and certificate certified solution architect associate. If you do so developer associate, then you can move to DevOps professional. And or the thing is, you can go into specialty too. So if you are really interested in security, then you can go to security directly. Like you don't have to do the associate tier certification or professional tier certification. If you are interested in big data, directly go to big data or advanced networking. So this is the, I mean, you can say timeline at how hard certification is. Developer associate is very, very easy. Then solution architect associate, then SysOps, then the serial group. And only less than 50 people in the world who had done all the certifications. I mean, all the certifications that I have listed. At any point of time, if you have any kind of a question, you can stop them and ask. Yeah. That it's better if you keep this two-way, not just one way. So let's talk about the history of AWS. So AWS started in 2006, and it was started, like it was founded by Andy Jassy, and so
after before starting AWS service, there were a lot of discussion among developers and engineers that how should we start, how should we start, give the service to the customers or the organizations. So in 2011, they started selling the service. They have 82 service. In front all, they have 159 service. In front 13, they have 280 service. And services in front 14, they have 516. They are growing very, very fast. And in front 17, they have 3,000 plus services in the market. And I think in the AWS itself, nobody knows all these services. They are very spaced, like they are various solution architects and they are various profiles that are specialized. Like someone is specified in compute in EC2, someone is specified in Lambda, someone is specified in DynamoDB. They are a very popular service in AWS. Sorry. Can you just give me a brief idea about the whole platform that you have getting? Yeah, so basically, let me explain you, like, I think most of you have developed a website, right? And you try to deploy it on any server, right? There are various service provider like DigitalOcean. I only know about DigitalOcean because I only use that, but there are more like GoDaddy or support servers to deploy your website. Heroku is a free test service which on top of AWS. So basically, the concept of cloud computing came because previously, the organization got the decision. Let's say you are building a Nest e-commerce website, let's say Flipkart.com, and you are the CTO, and you have developed all the things, like the developers have things, all the services, like adding the cart thing and listing the product page and all. But you need to deploy that website, and you have to deploy that whole e-commerce platform or something. So if you choose any server, you can choose any server, but the thing is that previously they use on-premise servers, and they're very costly. The thing is, let's say they have bought one rack of a server and to deploy that website. And first thing, they have to invest in the infrastructure. And let's say if that e-commerce thing is not a success thing, then it is a waste of money. Nobody is going to use it. It is totally waste of money. It's like if they have invested in somewhere else, then they can be they have succeeded. So that's why these cloud service providers saying that don't worry about the infrastructure. We will give you the infrastructure. Just use our service and pay for the time you are using it. So next time you want to push something on the server, you will say like, I'm ready to pay for the AWS cloud or GCP or Azure, and I'm using your service and I will pay you for that. And so let's say if your e-commerce platform is not a success, then you waste only a quite like 5 or 6% of the money, not the whole money for investing in infrastructure. That's why these platforms are existing in the market, and that's why and the demand of AWS or any cloud computing platform is this, because lots of many websites don't have an on-premise server now. They all use cloud computing platforms. Like for machine learning, Azure is very famous because of computing pricing and optimizations, because you all know that training takes a hell lot of time, and if you spin up a lot of servers, then you have to pay the cost, and it's very expensive. Servers are very expensive. Just to add one last question, like how it's different from hosting and deployment. So I've talked about only the deployment, right? Because only for the website thing, but on behind the website there are a lot many things. So you have a database, you have to auto scale. So let's say right now there are only 10 to 15 customers, and somehow your website got a hit and 1 lakh customers landed on the website. Your website will be crashed because server can't handle our bandwidth. Like our server has a specific limit of bandwidth. So what these cloud platforms do, they do auto scaling for you. You don't have to worry about auto scaling stuff. You don't have to carry about load balancer stuff. You don't have to know about load balancer. Just go to console, spin up your EC2 instance or something in Azure, if you say instance or GCP or other instance. Just spin up an instance and they will take care for you. They say just worry about your code, not the deployment part. That's the easiness of AWS. Not an AWS cloud, any cloud provider. DigitalOcean only provide a server. Like it's a like they
what I can say. Like, उससे सर्वर प्रोवाइड करता है. Like, they don't provide any database. अगर तुम्हें database करना है, you have to install database with on your server. Like, let's say you have to install MySQL or PostgreSQL. You have to first fetch the packages or add up. If you are using Ubuntu, then you have to add up API for it, and then you have to fetch the packages and download it, and you have to download it on the server. This is IIS platform. Like, they are only providing the infrastructure. They are only providing the server with the console, and you have to do all the things by yourself. AWS is not that. It's a one-click solution. They are charging for it because they are providing service. They are using you, like, let's say you want to send, like, you have to spin up database of MySQL. So what you will do is, like, you will click on create instance of MySQL. You provide the name of that database. We create, all things will be created beforehand, and you don't have to worry about anything. No errors. Like, most of the time, what we do is, after installation, the installation has some error, and we have to fetch this. Like, we have to go to google.com and say, like, why this error is coming. We have to resolve it. There are sometimes what happens is, like, latest update broke the dependencies. There are lot many issues with the system. AWS take care all of that for you. I have to deploy my college project. Should I go for digital? It depends on the requirement. Like, what's the requirement? It's a college project, right? Yeah. So they are not more than 2 to 3 users. You can deploy on Heroku as well. So okay. Yeah, if you have a space problem, then give a reverse proxy on a laptop. Send it to the faculty, it will call you. वो भी दिक्कत हो रही है तो और भी बस तरीके हैं but तरीके in the sense that GitHub education, I mean GitHub education gives you $50 paid for this solution. You can use that. But thing is that why you want to deploy a college project on a server? That you know cloud, server thing. Yeah. No, I'm just asking the question because for the college project, I generally use Heroku or something else. So let's go ahead because I have been longer than you will more understand that why cloud is important, why this will be like they provide a service for a tool. So there are different services like how they get the server is a lot of time, but the server to on top of the application. So AWS providing businesses and developers to deploy their product on AWS services. There are a lot of services like content delivery, messaging, database, payments, networking, on-demand workflow, VPC, and all. Don't worry about technical things. I will explain. So it's a Gartner's magic quadrant. So here you can see that there are 4 quadrants that challenges leaders, niche players, visionaries. AWS is leading the market. Microsoft is capturing that series. Google is still way behind. Yeah. Let me go ahead to the slide. Because abhi main bata dunga slide, na kya bataunga. I will hold you for a question for a moment. I will answer that. So yeah. So basically, AWS is a leader. Microsoft is capturing that scene, and Google is still way behind. And Alibaba Cloud. Quickly going to the leader series, and Oracle and IBM are still way behind. The reason behind is that competitive pricing, performance, and the services they are providing, the easiness you are getting. Like, har bar UI UX nahi hota. UX very important role play karta hai. Google gives you very good UI, very good documentation. But when you go to when you deploy any website, so tum sabse pehle ek code open karte ho, so that website ka jisme wala particular code. If you go to Google and create an instance and want to open a code, you will get 60 options, like
there is a form with 16 options and you have to decide if karna kya. AWS se aisa nahi hai. Just a one click away. Like two click away basically. Just select add rule, select tumhe kaun sa port open karna hai, add it. Add jata hai within a second. But AWS ka UI aisa nahi hai. They provide UX, they provide service. That's why customer love AWS services. And these are brief timeline of AWS. So behind AWS, Krish and Benjamin were there and they presented a paper in 2003 about AWS infrastructure, like how, you know, AWS infrastructure should look like. And then they suggested that we should sell as a service to the customers and we should take benefit, we should help market. In 2004, they launched SQS Simple Queue Service. And after, in 2006, they have launched AWS, and then in 2007, 180,000 developers on the AWS platform. In 2010, Amazon.com moved to AWS. Before that, they are on the Akamai. If you heard about Akamai, no. So they are leading CDN provider. So what they do is like, jitne bhi IPL hota hai, ya phir FIFA hota hai, jo bhi live stream hoti hai. All are done on Akamai. They are leading CDN providers. Don't worry about the CDN thing, I will explain it in my slide. So let me explain you how AWS global infrastructure is. So we have our two terms, regional and availability zone. So Asia is one region, Africa is one region. That's how region is divided, is a geographical area. And availability zone, you can say a data center. Simply a data center. So we have like 18 regions and 55 availability zones. In India, we have only one data center, which is residing in Mumbai. This is close, very close to you. And if like there are a lot of regions like US East, China, US West, Europe, Asia Pacific as Mumbai, Seoul, Singapore, Sydney, Tokyo, and all. So what is edge locations? So edge locations are CDN endpoints. And basically you will ask that what is CDN? I will explain you after some time, but you can say CDN is a server, like CDN server hi hota hai. But CDN ka benefit ye hota hai ki, let's say, I should give it, oh yeah. So US mein tumhari website padi hai. You have deployed your website on US, California, let's say. And you are first time accessing on in India. So kya hoga? In US se aayegi, pura travel karke India aayegi. It will take a time, latency hogi. Theek hai. 100 users access kar rahe hain, har baar wo US se travel hoke aayegi and there will be a time. CDN kya karta hai? CDN is spread over, like CDN pure world mein har jagah spread hai. CDN so, is a content delivery network. CDN is a content delivery network and wo pure world mein har jagah distributed hai. Like, इंडिया में भी है, एशिया में भी है एंड हर जगह. सो पहली बार जब तुम वेबसाइट पे एक्सेस करोगे, दैट गोज टू सीडीएन, सीडीएन से तुम्हारे पास आएगा एंड वो सीडीएन में कैच हो जाएगा. नेक्स्ट टाइम व्हेन यू विजिट द वेबसाइट, विल नॉट गोइंग टू यूएस वेबसाइट, यू आर गोइंग टू सीडीएन. एंड सबसे कम, बिकॉज सीडीएन इज वेरी नियर टू यू, सो यू आर एक्सेसिंग वेबसाइट वेरी फास्ट. एंड अदर 100 यूजर भी चाहे एक्सेसिंग योर वेबसाइट, you don't have to travel that much of time and wo bahut jaldi website khulegi. So it's a caching thing, CDN caching it. So there are more edge locations than regions. So currently there are 66 edge locations and there are different categories which AWS provide: game development, artificial intelligence, messaging, internet of things, mobile services, developer tools, analytics, storage, migration. And among these, my compute, database, storage, these are popular services which are used by different companies and organizations. So let me get back to you the questions, which who has asked the question? Why we should use AWS, right? So basically Azure bhi tumhe cloud provide karta hai. So if I say I will give you $10 and you have to deploy a website or the website chodo, you have to deploy an app. Let's say your development app and there are various microservices residing in your app. Okay, so and I'm giving you $10 and I'm saying ki tumhe 4 mahine chalana hai, 4 mahine tak wo app chalani hai. So
they are different cloud providers. तुम Azure के पास भी जाओगे, GCP के पास भी जाओगे, AWS के पास भी जाओगे. So the thing is कि how you should choose platform, कि किस cloud platform पे deploy करना है. So how I choose is like which bot service they are providing, how is their documentation कैसी है? Because as a developer, I mostly spend my time on documentation, reading documentation. Azure की documentation trust me. इन्फिनाइट रूप में फंस जाओगे, एक पेज से जाओगे, दूसरे पेज जाओगे, वापस पेज पे लैंड कर जाओगे. सो यू आर स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ टाइम फिगरिंग आउट कि क्या क्या हो रहा है मेरे साथ. तो सबसे बेकार डॉक्यूमेंटेशन Azure की है. प्लस प्राइसिंग जो AWS प्राइस प्रोवाइड करता है, दैट्स अ वेरी कॉम्पिटिटिव प्राइस एंड वेरी लो प्राइस. तो मैं लो प्राइस सर्विस प्रोवाइड कर रहा है. Pay as you go model, that's a on demand in AWS, provide karta hai. Per hour service hai, $0.0161 per hour. But it is costly to start up with AWS. There is a hidden price in Azure, you know about that? So you have used free tier, right? Free tier mein tumhe kuch pata nahi chalega. When you will actually change the service, no, then you will realize that there is a hidden cost. So when one cloud provides service, let's say there is a new cloud provider, XYZ, which comes to the market and guarantees you, like, we are providing lowest cost in the cloud market and you are going to them. They will charge you, but you have servers and they are very expensive servers and you are providing to customers and you have to maintain cost. You have to maintain cost so that you can run that those servers and you can run that business. You have to do some business. So if you provide at very low cost, then tomorrow business will be good. Then they will be able to do it. So if someone is low cost, provide kar raha hai, then there will be a hidden cost. So when the bill comes, then suddenly $10, where will it come from? $20, where will it come from? $5,000, where will it come from? When you ask them question, then they will say that you have used this service and you don't know that you have used it, but you have invoked that service and they will charge you. AWS, if you have a case like this, like let's say तुमने इसी तो instance run किया and you forgot to terminate that instance and pricing आ गई, AWS पूरा wave off कर देती. They provide like there are various customer options, so they are for their customer is the first thing for them. So इसके कारण customers AWS के पास move कर रहे हैं. Plus performance plus services जो provide करती है. तो ठीक है, service तो Google ही provide करती है, Azure provide करती है, Azure भी instance provide करती है. But support, when you call right now to the AWS team that I am having a problem, they will fix your problem right now over a call. They don't raise the ticket. Azure में ticket raise होता है, it will take a one day, it will take a one day, and after that they will say sorry for the inconvenience. And ये हुआ है, क्या हुआ? You are wasted one day. तुम्हारा काम यहाँ पे 10 मिनट में सॉल्व होता है. दैट्स व्हाई लोग AWS पे जा रहे हैं. सो कैन यू एक्सप्लेन व्हाट सबनेट इज व्हाट So VPC is a virtual private cloud. Don't pay attention because मैं slide share करने के लिए, so that in case अगर उससे कुछ छूट जाता then you can always read. This is full content मैंने डाला हुआ है पूरा. So VPC is a virtual private cloud. So every time you use AWS service, you have to get first VPC. So सब तो VPC जाना ही पड़ेगा. So it's like a virtual data center, like there is a real data center which is hiding in Mumbai, okay? And you are creating a virtual data center in this, VPC. So VPC can there, you can create n number of subnets and depend on your need. So you can create a public subnet as well and private subnet as well. So public hoga to it can communicate with the outside world. If this that is a private, then there is no communication between the private one. And there is a layer called firewall, so AWS provides the NACL, network access control list, which I will discuss in a moment. So
thing is ki VPC tumhe har cheez provide karta hai like tumhari routing table like sabse pehle routing table chahiye hoti hai because jab tum kisi ki service ko invoke karoge usko nahi pata hoga kahan jaye या उसको कुछ नहीं पता हो क्या जाए तो जब भी तुम डिजिटल ओशन पे कोई सर्वर इन्वोक करते हो या फिर हीरोकु पे तुम सर्वर इन्वोक करते हो तो बैकग्राउंड में यू डोंट हैव टू क्रिएट एनी सॉर्ट ऑफ रूटिंग थिंग कि मेरे वेबसाइट का मतलब मेरा जो यूआरएल है वो कैसे मैप होगा मेरे वेबसाइट के आईपी इन्फो एड्रेस पे तुम कुछ नहीं करते द थिंग इज डिजिटल ओशन डू फॉर यू हीरोकु डू फॉर यू सो यहाँ पे दैट्स अ पेन थिंग पेन तो नहीं कहूँगा बिकॉज इट्स अ वेरी Info, you can say बहुत important है UDC. So you can basically all the network configuration in AWS is handled by VPC. All the network configuration, routing हो गया, firewall से related हो गया, या फिर या तो ports हो गए, जितने भी खोलना है या फिर कुछ करना है, ठीक है, या CIDR के साथ खेलना है तुम्हें, सब कुछ VPC handle करता है. IAMS के लिए आई मीन देयर आर वेरियस सर्विसेज मतलब दैट्स व्हाई जो 3235 सर्विसेज हैं दैट्स व्हाई वो काउंट ऐसे होती है बीपीसी इज अ कैटेगरी उसके अंदर भी देयर सब कैटेगरीज लाइक नैकल हो गया नैट गेटवे हो गया सबनेट हो गया देयर आर अदर थिंग्स सो इफ आई मूव टू कंसोल मैं बता देता हूँ तो अगर आपने AWS का अकाउंट बनाया हुआ है तो गो टू console.aws.amazon.com So when you land on this console, तो सबसे पहले तुम्हें टॉप पे तो यहाँ पे तुम्हें रीजन दिखते हैं सबसे बड़ी चीज है कि दिक्कत ये आती है कि तुम एक रीजन में कुछ और कर दोगे एक रीजन में कुछ और कर दोगे एंड फिर तुम बोलोगे कि काम नहीं कर रहा इट विल ब्रेक थिंग्स सो सबसे पहले तुम्हें यू हैव टू इंश्योर दैट यू हैव टू चूज वन रीजन सो आई विल चूज माय नियरेस्ट रीजन अभी ओरेगन में इट्स इन यूएस आई विल चेंज टू मुंबई मुंबई इज द नियरेस्ट टू मी एंड वो मेरे बेनिफिशियल होगा व्हेन यू चेंज टू मुंबई यू कैन ऑलवेज सर्च डीपीसी And you will see different categories like VPC, subnet, root tables, internet gateways, ingress only connection, DHCP, elastic IPs, endpoints, endpoint service. First thing, dikh raha hai? Ya fir I have to choose. Haan, mujhe lag raha tha. Now visual? Or thoda ya na bada dunga to kuch aur hi ho sakta hai. It's visible. Yeah. किसको दिख रहा है कहाँ पे दिख रहा है यार आप आगे आ जाओ या फिर एक थोड़ा आगे स्टेप मूव कर जाओ बिकॉज देयर इज अ प्रॉब्लम
So we have a VPC subnets, VPC peering connection, network ACL, security groups. They are different things VPC provide karta hai. And you don't have to worry about ki tumhe kuch pata nahi hai. You will know once you start using AWS platform. Just know ki VPC is a virtual private cloud jo tumhare liye private data center create karta hai for you only, where you can use services. The reason that VPC is necessary because AWS ka ek firewall hai. So let's say that AWS cloud platform pe koi attack aata hai, AWS handle karta hai tumhare liye. And for that VPC is a very necessary thing. So let's move to slide. So first step is a create a VPC. Then we have to define an IP range. So when you create a subnet, so if you have a particular IP, then you divide those IP into two things. So I'm doing that here. I'm making two subnets. Then we create an internet gateway. So internet gateway is like how you define a gateway. Anyone? Exactly. So we create an internet gateway. So we are making a path for any service to use that. Then we this is an optional thing. You can attach a custom route. So basically you have an option that I said that you can create a private subnet as well as public subnet as well. For now the default is a public subnet over. And if you create an issue instance, then VPC is a must thing. So usse pehle jaise aap agar VPC exist nahi karta, so you will get a pop-up to create a VPC and go with one click step pe sab kuch VPC create kar leta hai. You don't have to worry about these things. By default ek default IP aata hai, by default ek do subnet banenge. You can always customize it to subnet banana. Then there is a thing called NAT thing. So yeah, so basically all the things I'm telling you is come under free time. Yeah, you can do it at the same time. So for verification, if you're going to VPC, is anything coming like me? Like mere ek VPC bana hua aa raha hai. If I click on VPC, bana nahi hai. Just try to create it. Just try to create it. So let me create a VPC yahan pe. So IP range aisi hongi. So you can name something like my VPC. Yeah, you can create a VPC as a single condition, but then you can always customize that. So when you exactly like ha yeah CIDR block mein you can create a non IP address. IP address rule hota hai 255 hota hai वो मेंटेन रखना है. लास्ट में स्लैश 16 स्लैश 24 या स्लैश सॉरी स्लैश 32 8 के मल्टीपल में डाल देना. सही दिखा रहा है. सो अगर पहले से दिखा रहा है डोंट क्रिएट न्यू वन. सो इट्स ऑलरेडी क्रिएटेड फॉर यू. सो व्हेन यू क्रिएट एन अकाउंट तो बाय डिफॉल्ट एक वीपीसी ट्रिगर होता है जो बनता है. सो जब भी तुम एक AWS अकाउंट बनाते हो तो पीछे एक कुछ सर्विस चलती है जिसमें बाय डिफॉल्ट some steps, necessary steps are being done. Because all the security things are handled by VPC, so it's a necessary thing. So it becomes a necessary. But let's say if you have a requirement that you don't want to use your live VPC and you want to create a new VPC, then you can always get a new one. Will there be any following? Guys, we are having network outage. Like,
इससे कोई प्रॉब्लम आ रही है मैंने यार कोई ट्राई नहीं कर रहा नो सो जब तुम व्हेन यू क्रिएट अ न्यू आईपी एड्रेस तुम्हारा नया वीपीसी बनेगा सो व्हेन यू कोई भी सर्विस ट्राई करोगे देन योर देन देयर इज अ ऑप्शन कॉल्ड वीपीसी देन यू कैन सेलेक्ट दैट वीपीसी बने हुए इफ यू आर डिप्लॉयड एनी प्रोजेक्ट्स ऑन AWS देन वो बाय डिफॉल्ट वीपीसी पे डिप्लॉय होंगे The thing is, you get an option. So what NAT is basically, network access translation. So basically, it creates an instance for, basically instance create, which is created hota hai. जिसमें एक बैंडविड्थ एलोकेट होती है सो व्हेन यू डिस्टोल्यूशन तुम्हें जब तुम ज्यादा डिप्लॉय करने या फिर कुछ करने तो देन देयर इज अ $5 सर्विस जिसमें वो यू गिव अ 1 GB रैम और 2 GB एंड देन देयर इज अ 1 TB बैंडविड्थ दिस इज दैट थिंग सो यू कैन ऑलवेज इंक्रीज बैंडविड्थ इफ देयर इज समथिंग रॉन्ग विद यू सो AWS को या तो तुम ऑटोमेटिकली दे सकते हो कि हाँ मैं लाइक AWS ऑटोमेटिकली स्केल करे अपना बैंडविड्थ देखे वो भी कर सकते हो और यू कैन कस्टमाइज योर ओन बैंडविड्थ की लाइक Only one TB bandwidth should be there, or only 110 TB bandwidth should be there. And then there's called ACL. So basically, ACL you can say like a security layer over VPC. So, कोई भी अगर data center होता है, then security is a very main issue. So let's say there is some port called 336 जैसे तुम्हारा attack आ रहा है, and वो attack is like SSL brute force है, let's say. So तो तुम क्या करोगे यू हैव टू ब्लॉक इट राइट नाउ या तो तुम अपने इंस्टेंस को आइसोलेट तो कर नहीं सकते बिकॉज यू आर नॉट रनिंग ऑन ऑन प्रीमिस यू आर रनिंग ऑन अ क्लाउड सो यू हैव टू ऐड अ रूल की ब्लॉक दिस पोर्ट राइट नाउ सो लेट्स से तुम्हारे पास एक VPC के अंदर दो सबनेट थे एंड उन दोनों सबनेट में ई सबनेट हैज 50 इंस्टेंसेस एंड हर एक इंस्टेंस को खतरा है And you are running a company and it's a very critical data which should not be leaked. So the thing is ki subnet ke upar VPC ID hoti hai, VPC ke upar ACL laga hota hai, network access control list. Isme tum ek rule define karoge ki block port number 336 denied. Pure jitne bhi instances honge, 100 instances, un sab pe wo by default wo dead ho jata hai. So you don't have to go to each instance and वहाँ पे जाके तो मैं एक port block कर रही हूँ. One click, 100 instances में सब कुछ हो गया. If that अगर VPC नहीं होता, तो then you have to go to each instance and वहाँ पे जाके करते हैं. It's a very time consuming task. यहाँ पे तुम्हारे policies से लगा सकते. Policies है another thing. तो policy का काम तब होता है जब you are communicating between different AWS services. पर ये तो attack की बात है. Let's say China wale attack kar rahe hain. Then how you will add policy to China IP address plus port? It's online service on those clubs. Before a DDoS attack. Jab DDoS or DOS attack hota hai, then Amazon will give you IP. This service called guard duty. That's guard your That's why the VPC is there. But thing is ki guard duty is a paid service. So first 30 days free होता है तो don't ever try to enable that. तो guard duty क्या करता है basically? तो let's say कोई भी DDoS attack आ रहा है या फिर brute force attack आ रहा है कोई भी attack आ रहा है तो उस पर दिख जाता है कि like there is a brute force attack on this IP address and उसकी latitude, longitude, location and किस company की तरफ से आ रहा है सब कुछ सारी details होती है. Amazon पे कुछ भी जो आ रहा है वो reroute कर लेती है and back track कर लेती है. Like ऐसा तो नहीं होता. Like I will never face this issue. Like किसी कंपनी ने या फिर किसी ने कोई इशू ऐसा कोई फेस नहीं किया. तो जॉम्बे अटैक हो रहा है एंड अमेज़न हैंडल नहीं कर पाया. अमेज़न बाय डिफॉल्ट देयर आर वेरियस आईपीज दैट आर ऑलरेडी रिस्ट्रिक्टेड. Like अमेज़न अ लिस्ट ऑफ आईपी एड्रेस जो दैट्स अ मैलिशियस थिंग एंड वो ऑलरेडी रिस्ट्रिक्टेड है एंड दे आर राइडिंग दिस आईपी एड्रेस पर आर लाइक हर दिन हर घंटे हर मिनट आईपी एड्रेस हैंडल होते रहते हैं. दे ऑलवेज स्कैन द Like let's say तुम्हारे EC2 instance का कुछ भी हुआ, Amazon will strictly mail you that your EC2 instance is compromised due to this thing and we have taken care of.
एंड लेट से अगर तुम्हारा कोई क्रिटिकल डेटा लॉस हुआ है या फिर लेट से तुम्हारा कोई डेटा लॉस हुआ है देन वो भी बैक ट्रैक होगा, हर चीज लॉग होती है अमेज़न में. सो द थिंग आई एम सेइंग अबाउट इट्स नेटवर्क ACL. सो बेसिकली VPC एक ऑटोमेटिकली एंड नकल डिप्लॉय कर देता है. तो बेसिकली देयर इज इनबाउंड ट्रैफिक एंड आउटबाउंड ट्रैफिक. तो जब भी व्हेन यू क्रिएट अ पोर्ट और क्रिएट अ समथिंग देन तुम एक मीडियम बनाते हो कि देयर कैन बी ट्रैफिक व्हिच कम टू यू एंड दैट देयर इज अ ट्रैफिक व्हिच गो आउटसाइड. तो यू जस्ट क्रिएट अ इनबाउंड ट्रैफिक, आउटबाउंड ट्रैफिक अपना बन जाता है. सो जो मैं रूल की बात कर रहा था तो सेकंड पॉइंट ये है कि वन कैन क्रिएट अ कस्टम नकल. बाय डिफॉल्ट ईच नकल डिनाइज ऑल इनबाउंड एंड outbound rules, by default, default block होता है सब कुछ, but you can always create a default rule. And there is a restriction of 20 rules. If you 20 rules, you can add any other system. Because it will create a network performance issue. Because the thing, यहाँ पे दिक्कत ये आएगी कि तुमने तो 20 से 40 दे दिए, but उसको हर rule पे जाके वो चीज देखनी पड़ेगी और ट्रैवर्स करना पड़ेगा. So it would think in a time complexity thing that it's an order of something. So that's a very huge time complexity. And अगर ऐसे 100 instances हुए, 1000 instances हुए, या 1000 services use हो रही होंगी, then think of that it 1000 into n. So बहुत time लगेगा. So and there is one compulsory thing that each subnet should be associated with the NACL thing. So by default वो होता ही होता है. Then we create a there is a NAC thing. So अमाउंट द जो मैं बैंडविड्थ की बात कर रहा था तो थर्ड लाइन पे लिखा हुआ था अमाउंट ऑफ ट्रैफिक दैट नैट इंस्टेंस सपोर्ट डिपेंड ऑन द इंस्टेंस साइज. जितना बड़ा इंस्टेंस साइज होगा ऑटोमेटिकली वो स्केल हो जाता है. तो लेट्स से अगर तुमने T2.5 यानी कि 512 MB रैम या 1 GB रैम और 2 GB CPU अगर तुमने कोई इंस्टेंस अगर कोई ट्रिगर किया है या फिर मान लो सिंपल डेटाबेस सर्विस ट्रिगर किया है. डेटाबेस भी तो एक सर्वर पे चलेगा. एंड मान लो तुमने सिंपल स्मॉल स्केल डेटाबेस के लिए किया बिकॉज तो अपना कॉलेज का प्रोजेक्ट कर रहे थे तो वी डोंट नीड अ वेरी लार्ज डेटाबेस, वी हैव क्रिएटेड अ स्मॉल डेटाबेस. तो उस जो भी जितना बड़ा डेटाबेस होगा उस हिसाब से बैंडविड्थ डिसाइड होती है. इट्स नॉट लाइक दैट कि तुमने 1 GB रैम है तो एक CPU है उसके लिए 10 GB बैंडविड्थ दे दिया. नो दैट्स नॉट द थिंग. जैसे जैसे यू क्रिएट एन थिंग एंड इट विल ऑटोमेटिकली इंक्रीज. सो बेसिकली it can scale up to like 10 Gbps at the moment and automatically it's an IP address assigned hota. You don't have to worry about assigning an IP address to this. Automatically it's supposed to happen. Then there is a root 53 thing. So basically when you buy a domain, you go to GoDaddy ya fir Namecheap pe jaate ho ya fir really popular service jahan pe tum jaake domain register karte ho, Amazon bhi domain mein registration deta hai. Then CloudFront. Then I've talked about CDN, right? कि तुम कैश करते हो. जैसे US में वेबसाइट पड़ी है हर बार तुम US जाओगे नहीं कैश करने तो तुम CDN यूज करते हो. तो अब एक क्वेश्चन आता है कि लाइक यार तुम हर बार तो CDN के पास जाते हो बट लेट्स से तुम्हारे वेबसाइट पर कोई चेंजेस हो गया तो हाउ CDN विल नो कि चेंजेस क्या हुआ है. CDN क्या करता है एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट पे सर्वर को पोल करता है, हैश चेक करता है, जो हैश उसके पास पड़ा है और जो वेबसाइट पे कोई भी चेंज होगा तो उसका हैश बदल जाएगा यू ऑलवेज नो. तो वो मैच करता है, अगर मैच नहीं है तो वो ऑलवेज पुल कर देता है. तो लेट्स से अगर मैं इंडिया पहला बंदा हूँ जो वेबसाइट को रीड कर रहा हूँ आफ्टर द चेंजेस वो कैश कर लेगा, अगली बार जो बंदा आएगा उसको नहीं होता. सो जब भी तुम अब आजकल वेबसाइट बनाते हो तो रिकमेंडेड है कि यू हैव टू यूज CDN. CDN यूज करोगे तो यू विल गेट अ परफॉर्मेंस, दैट्स हाउ परफॉर्मेंस थिंग्स वर्क. पेड सर्विस है सब कुछ पेड होता है बट इट्स ट्रू एंड कॉस्ट. लाइक एक साल के लिए AWS फ्री देता है, GCP एक साल के लिए $300 देता है. तो बेसिकली CDN एज इन कोई कीवर्ड नहीं है अपने AWS में, दिस अ CloudFront थिंग. उसी के अंदर उसी को CDN बोलते हैं हम लोग, CloudFront इज अ CDN. एंड जो मैंने आत्माई की बात की थी जब
That's a media CDN. Wobi ek CDN. That's a very popular CDN and very like performance. वो अच्छी performance देता है, वो अच्छी scalability देता है. पूरी पूरी दुनिया Akamai पे use करती है. That's a number one CDN provider. उसके बाद Cloudflare या Cloudflare आता है. उसके बाद CloudFront आता है. So Amazon is not leading in that thing. So हर चीज अच्छी नहीं होती. You have to migrate on different things. So ये होता है. So basically Amazon में हम लोग कोई और सर्विस क्यों नहीं यूज करते? Why we not use Akamai or why we not use Cloudflare? Because अगर तुम AWS की कोई सर्विस यूज कर रहे हो तो बेटर रहेगा कि अगर तुम AWS की सर्विस यूज करो, बिकॉज देट विल क्रिएट अ मिनिमम लेटेंसी. बिकॉज उसको कोई आउटबाउंड पे जाके कॉल नहीं करनी पड़ेगी, उसको कोई बाहर अपने एरिया के बाहर जाके कॉल नहीं करना पड़ेगा, वो अपने ही एरिया में जाके कॉल करेगा. तो AWS के इंटरनल सब कुछ लिंक्ड होते हैं, तो देट विल बी वेरी मच पावरफुल. तो पावरफुल इन द सेंस की परफॉर्मेंस वाइज दे विल बी अ वेरी लाइक लॉन्ग टाइम में तुम्हें सब कुछ काम हो जाएगा. So optimize for work like Amazon S3, Elastic Load Balancer and Route 53. So let's say agar tum log website host karte ho, so generally hum log GitHub pe website host kar dete hain, but sometimes kuch log blog bhi likhte hain. So they make a Django app or a Node.js app, then you need a server because GitHub host karne nahi deta. GitHub only static serving ke liye host hota hai, ya fir Netlify use karte ho CMS ke liye. So basically दिक्कत ये आती है कि आजकल गूगल जो रैंक करता है वो HTTPS वेबसाइट को रैंक करता है फर्स्ट पे, देन प्रायोरिटी देता है HTTP वेबसाइट को जिसमें सर्टिफिकेट नहीं है. Amazon फ्री सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है. Amazon का सर्टिफिकेट मैनेजर है जिसमें फ्री सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है. जनरली SSL का अगर सर्टिफिकेट लेना यू हैव टू पे फॉर कॉस्ट होती है, एंड दैट्स अ वेरी लाइक बड़ा हैवी कॉस्ट होती है, मतलब थाउजेंड्स में ही होता है, 2-3 हज़ार का ही होता है, आई थिंक सो, आई एम नॉट दैट करेक्ट. बट अमेजन तुम्हें फ्री प्रोवाइड करता है, लेट्स सिंक फ्री में देता है, बट ओनली फॉर 3 मंथ्स. यू हैव टू रिन्यू, यू हैव टू ऐड अ क्रॉन जॉब जो हर बार कॉल करेगा एंड रिन्यू करेगा. इसमें मेहनत नहीं करनी ना, तुम्हें हर एक साल का पूरा अमेजन की तरफ से SSL सर्टिफिकेट मिल रहा है. तो लेट्स से अगर तुमने SSL सर्टिफिकेट ऐड कर दिया है, देन यू कैन यूज क्लाउड फ्रंट और CDN टू ऐड दैट सर्टिफिकेट टू योर वेबसाइट. बस एक दो स्टेप का काम है सर्टिफिकेट ऐड होगा, एंड यू डोंट हैव टू पे फॉर SSL सर्टिफिकेट. एंड अमेजन का सर्टिफिकेट है, देन सिक्योरिटी भी अच्छी होगी, लाइक हैंडशेक जो होते हैं वो भी अच्छी होगी. सो क्लाउडफ्रंट की दीज आर दी की टेक्नोलॉजीज, एज लोकेशन, ओरिजिन डिस्ट्रीब्यूशन, वेब डिस्ट्रीब्यूशन, RTMP. सो एज लोकेशन, एज आई ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट दैट दीज आर दी लोकेशन वेयर कंटेंट इज कैश. तो एक एज लोकेशन, मतलब दो एज लोकेशन इंडिया में है, कुछ US में है. तो इसका फ़ायदा ये होता है कि लेट्स से तुम्हारी जो वेबसाइट है वो वर्ल्ड वाइड यूज़ हो रही है. लेट्स से अमेजन जो .com है वो वर्ल्ड वाइड यूज़ होती है. तो जब भी हम अमेजन .com विजिट करते हैं तो हम US के पास नहीं जाते हैं, या google.com यूज़ करते हैं, अब तो हम गूगल के US के डेटा सेंटर पर नहीं जाते, हम CDN पर जाते हैं जो इंडिया में प्रोवाइड होता है. तो हम कॉन्टैक्ट करते हैं आर नियरेस्ट सर्वर, दैट्स वाई एज लोकेशन यूज़ होती है. So there are 66 edge locations all around the world. So there is no performance issue. And this is called Origin. So, कितने लोगों ने AWS use किया था यहाँ पे? S3 bucket किसने use किया था? Yeah. Have you ever hosted a website on S3? So, S3 क्या है? Simple storage service है basically Amazon की. It's called like basically कह लो कि तो मान लो सिंपल एक हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क में तुम स्टोर करते हो, मान लो अभी के लिए मान लो दैट्स नॉट बट अभी के लिए तुम ये मान लो. तो तुम जो ओरिजिन थिंग है तुम स्पेसिफाई करते हो कि व्हाट विल बी द ओरिजिन, व्हाट विल बी द ब्रांच मेरी वेबसाइट पर चोगी. तो हार्ड डिस्क इज माय ओरिजिन, वहां से मेरी वेबसाइट पर चोगी, वो यही ओरिजिन से होगा. इट्स लाइक ए वर्ड जो एक स्पेसिफाई वर्ड कह रहा है. तो जरूरी नहीं है कि तुम अमेजन की सर्विस यूज करो, हो सकता है कि तुम्हारा जो तुम सिर्फ CDN यूज करना चाहते हो अमेजन का. तो अगर तुम्हारी लेट्स से तुम्हारी जो वेबसाइट है वो तुम्हारी डिस्ट्रीब्यूशन पे होस्टेड है, तो तुम डिस्ट्रीब्यूशन का भी एड्रेस दे सकते हो, वो ले लेगा. डिस्ट्रीब्यूशन
हम सीडीएन का जो एक नाम होता है उसको कहते हैं, तो दिस इज अ स्पेसिफिक लाइक जो हम सीडीएन को नाम देते हैं इसी को हम डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं जस्ट, और कोई ऐसा कोई चीज बन नहीं है. एंड वेब डिस्ट्रीब्यूशन जनरली हम वेबसाइट्स के लिए यूज करते हैं, तो दे आर टू टाइप ऑफ लाइक देयर वेयर टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो हम लोग बनाते हैं. तो मीडिया स्ट्रीमिंग के लिए हम लोग अलग बनाएंगे, अगर तुम्हें कोई एसेट सर्व करना है लाइक तुमने कोई बूस्टर जैसी लाइब्रेरी बना दी, यू वांट टू सर्व दैट थिंग, देन यू गेट अ डिस्ट्रीब्यूशन फॉर दोस थिंग्स. तो डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बनाते हो. तो वेब डिस्ट्रीब्यूशन जनरली हम वेबसाइट्स पे यूज करते हैं. आरटीएमपी जो है वो मीडिया स्ट्रीमिंग के लिए यूज होती है. तो जितनी भी मीडिया स्ट्रीमिंग होती है, हॉटस्टार पे तुमने सुना होगा कि 10 मिलियन यूजर्स कंकरेंट यूजर्स थे, एंड दैट द वेरी वेरी प्राउड मोमेंट एंड सेट वर्ल्ड रिकॉर्ड था 10 मिलियन यूजर्स एट अ टाइम. They use AWS services for that, and ask me to stream that. And then there is thing called Direct Connect. So, wait. Yeah. So Direct Connect क्या होता है basically? Let's say you have a physical data center in your company, on-premise data center at your pass. And you want to connect to that AWS services, then direct connect with that. So AWS provide a direct line between your server to that AWS service, so that there's uninterrupted service. So you will not use the internet. There are specific line going from your premise to AWS cloud. Who has a handle for it? So there can be a various reason for that. So it can be a security issue. Yeah, let's say you are uploading lot of data. Petabyte of data or after exabyte of data, and you can't use the internet for that. You need something speed chahiye tumhe, because har din data load hona hota hai. Then there is called service called compute, jisme most of you use very frequently. Tum usko use karo compute service ko. Sabse pehle aata hai EC2. So EC2 instance हम लोग कहते हैं, but किसी को ये नहीं पता होता कि EC2 को कहते कहते हैं इलास्टिक क्लाउड compute cloud होता है. तो नाम रखा हुआ है, fancy name रखा हुआ है, हर एक का नाम रखने का तरीका अलग है. जो कुछ और कहती है GCP, कुछ और GCP सिर्फ instance कहती है, सिर्फ they don't call anything fancy name. That's a fancy name. So EC2 is a virtual machine in the cloud, and ये resizable होता है, so you can resize it anytime. And so basically it can scale quickly. सबसे अगर तुम कभी भी क्लाउड कंप्यूट की बात करते हो तो सबसे पहले तुम्हारे दिमाग में आएगा, सबसे पहले दिमाग में क्या आएगा, कंपनी ही एडवर्टाइज करती है परफॉर्मेंस स्केलेबिलिटी. दे आर दी वेरी थिंग जो वेरी मच फोकस, जब भी किसी कस्टमर के पास जाते हैं जैसे कि हम आपको परफॉर्मेंस देंगे, हम आपको अप टाइम देंगे, हम आपको स्केलेबिलिटी देंगे एंड एक्सेसिबिलिटी देंगे. And that's a very important role, because if your service is being used by billions of people and galti se bhi server crash kar gaya to tumhara product gaya, tumhara sale gayi us samay. To abhi recently prime day pe amazon ke servers crash kiye the, yes, because lots of traffic going on and amazon handle nahi kar paya, scale nahi kar paya, koi error aa gaya. So unka loss hua tha, but they have, because that's a very big company, so that loss is not a loss, but usi ke liye use hota hai. And aisa nahi hai ki if you कि स्केलेबिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहे हैं तो दे विल नेवर फेल. हर चीज फेल होती है, कोई भी रीजन हो सकता है. सो पकाने से अच्छा मैं हम एक किसी टू स्पेसिफिक ट्रिगर कर लेते हैं. तो व्हेन यू गो टू सर्विसेज जस्ट सर्च फॉर EC2 यू विल गेट देयर. राइट नाउ अगर मैं जूम आउट करके दिखाऊं तो तुम्हें कुछ ऐसा दिखेगा. तो लेफ्ट साइड में तुम्हें कुछ टैब दिख रहे होंगे, मैं ऑन जूम कर देता हूँ. क्या लेफ्ट साइड में तुम्हें टैब दिख रहे होंगे, EC2 डैशबोर्ड, इवेंट्स, टैग्स, रिपोर्ट्स, लिमिट इंस्टेंसेस, इमेजेस, इलास्टिक ब्लॉक स्टोर, नेटवर्क एंड सिक्योरिटी, लोड बैलेंसिंग, ऑटो स्केलिंग, सिस्टम मैनेजर. एंड यहाँ पे तुम्हें डिफॉल्ट एक रिसोर्स दिख रहा होगा जिसमें जीरो रनिंग इंस्टेंसेस दिखा रहा होगा. सबके दिखा रहा है? एंड यहाँ पे सर्विस हेल्थ दिखा रहा होगा तुम्हारे रीजन की अवेलेबिलिटी कैसी है. इफ दिस अ ग्रीन टिक देन इट्स ओके, लेट्स लॉन्च एन इंस्टेंस. तो व्हेन यू लॉन्च एन इंस्टेंस देन देयर इज अ 7-step प्रोसेस, 7-step का प्रोसेस होता है. तो सबसे पहले क्या करते हो, तो जब भी तुम कोई
डिजिटल ओशन की हम लोग बात कर रहे थे कि यू डिप्लॉय ऑन डिजिटल ओशन व्हाई यू शुड यूज AWS राइट. तो यहाँ पे अगर तुम देख पा रहे हो तो एवरीथिंग इज विजिबल बैक साइड. सो यहाँ पे Amazon Linux to AMI लिखा हुआ है. इट्स जस्ट अ फैंसी नेम. ये बस एक OS की इमेज है. Red Hat Enterprise Linux है. डीप लर्निंग बेस डीप लर्निंग के लिए है. डीप लर्निंग AMI सुशी लिनक्स Ubuntu सर्वर माइक्रोसॉफ्ट सर्वर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सर्वर. एंड ऐसे अगर तुम स्कोर करते होगे इट्स इनफिनाइट एंड तुम्हें हर चीज़ के लिए मिलेगा. MySQL के लिए भी इमेज पड़ी होगी. एक PostGIS स्टोर के लिए भी इमेज पड़ी होगी. हर चीज़ के लिए इमेज पड़ी हुई है. तो थिंग इज जब तुम इसको सेलेक्ट करते हो लेट्स से आई सेलेक्टेड दिस एक इमेज सेलेक्ट करती है पीछे Amazon की. तो तुमने डीप लर्निंग सुना डीप लर्निंग देखा है. तो डीप लर्निंग में जनरली हम लोग TensorFlow यूज करते हैं या फिर Python यूज करते हैं. यू हैव टू टेक अ पेन टू इंस्टॉल दैट ऑन अ सर्वर अगर तुम सर्वर यूज कर रहे हो ट्रेन करने के लिए राइट. एंड समटाइम्स कभी कभार अगर तुम GPU यूज कर रहे हो GPU पावर्ड सर्वर यूज कर रहे हो दैट्स अ हेल लॉट ऑफ पेन टू क्या क्यूडा जो लॉन्च हमें इंस्टॉल करना होता है जैसा वेरी पेन थे. हर किसी से नहीं हो पाता पहली बार में. तो यहाँ पे तुम्हें कुछ नहीं करना जस्ट सेलेक्ट एन इमेज Amazon तुम्हारे सब कुछ सॉल्व करके देगा. दैट्स अ ब्यूटी डिजिटल ओशन. या यू कैन यूज क्लाउड प्लेटफॉर्म हाँ मैं लोगों को नहीं पता क्लाउड फॉर्मेशन क्या होता है फिर क्या नहीं होता. बट आई कैन ऑलवेज यू कांट क्रिएट वही मैं डिस्कस करने वाला था. बट द थिंग इज कि पहले मैं एक बेसिक स्टेप तो बता दूँ कि वाई डिजिटल ओशन मतलब लोग बोल रहे हैं डिजिटल ओशन भी कर सकते हैं वाई आप लोग AWS पे क्यों जा रहे हैं या गूगल क्लाउड पे क्यों जा रहे हैं Azure पे क्यों जा रहे हैं. मैं रीजन बता रहा हूँ. तो नाउ यू आर क्लियर दैट वाई वी शुड लाइक वाई हम क्यों डिजिटल ओशन क्यों प्रेफर नहीं करते बिकॉज तुम्हें वहाँ पे सब कुछ इंस्टॉल करना पड़ेगा. यहाँ पे एक क्लिक पे सब कुछ सेलेक्ट हो गया. या तुम करना क्या जा रहे थे साइट होस्ट करने ना. हाँ तो Amazon वेबसाइट होस्ट करने के ऐसा कुछ नहीं देता. बट अगर इसे डिप्लॉय का वर्डप्रेस के लिए करना है तो मैं उसके लिए प्रोवाइड करता. अगर तुम सिंपल स्टार्टिंग वेबसाइट होस्ट कर रहे हो या फिर डैंगो ऐप होस्ट कर रहे हो तो वो देता. बट थिंग इज की तुम्हें बेसिक सर्विस दे देता है. तो अगर तो AWS तुम क्यों यूज करते हो. तुम जनरली जैसे डैंगो ऐप है या फिर Node.js ऐप है तुम्हारे पीछे डेटाबेस होगा. अगर कई कबार नहीं भी होता बट लेट्स से हमारे पास डेटाबेस है एंड वी आर यूजिंग डेटाबेस हैवली. तो Amazon में हम Amazon में डेटाबेस सर्विसेज के अंदर डेटाबेस का अलग सेक्शन होता है. तो उसमें RDS Redshift बहुत सारी चीज़ें अलग अलग नाम से रखे हुए हैं. तो फैंसी नेम है बट MySQL बोलने के लगे वो फैंसी नेम बॉय बोलना पसंद करते हैं. तो तुम अगर उसको इन्वोक करना है ना तो तुम्हें AWS की CLI चाहिए होता है जस्ट लाइक NPM. Amazon का खुद का CLI वर्जन है. जब मैंने Amazon AMI सेलेक्ट किया ना उसमें ऑटोमेटिक सब कुछ सेलेक्टेड है. तो जब भी तुम किसी डेटाबेस को कॉल करोगे ना तो तुम्हें कोई मेहनत नहीं करनी वो डायरेक्टली कॉल कर देगा तुम्हारी ऑन द बिहाफ ऑफ यू. बस ये बेनिफिट नहीं है. बट द थिंग इज कि तुमने क्या किया होगा तुमने तुम्हारी वेबसाइट स्टार्टिंग होगी तुम रेस्ट कर रहे होगे Amazon ठीक है प्रोवाइड करता है बट इतनी भी इजिबिलिटी नहीं प्रोवाइड करता है कि सब कुछ ही पका पकाया नहीं है. बट बहुत हद तक मेहनत उसने कर रखी है एंड बहुत हद तक तुम्हारे लाइफ आसान कर रखी है. डिजिटल ओशन में स्टिल तुम्हें सब कुछ करना पड़ता है. यार अभी क्या तुम क्या कर रहे हो ना अभी तुम सारा का सारा चीज एक ही ऐप में कर रहे हो एक ही सर्विस में कर रहे हो ठीक है.
अगर इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस कहोगे ना तो दिस ऐप इज नॉट अ परफॉर्मेंस. तो अगर 1000 यूजर एक साथ हिट करते हैं क्रैश कर देगी यार, चलेगी नहीं, एरर दे देगा. तुम यू आर लाइक राइट नाउ यू गाइस आर थिंकिंग ऑन अ स्मॉल स्केल. तुम क्या करते हो, हम लोग सोचते ही वैसे ही हैं कि हमें क्या करना है, हमें वर्सेट बनानी है, डीबी से कॉन्टैक्ट करना है, क्रैड परफॉर्म करना है. क्रैड परफॉर्म करने के लिए कुछ चाहिए नहीं होता, हम सिंपल ही डेटाबेस बना देते हैं अपने लैपटॉप में. डेटाबेस बनाने के बाद क्रैड कॉल कर लेते हैं, चल जाते हैं, फिर कुछ नहीं आता है, यही करते हैं. बट ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा नहीं होता. ऑर्गेनाइजेशन में यू नेवर क्रिएट अ डेटाबेस इन एन इंस्टेंट जिसमें तुम्हारी वेबसाइट लोड हो रही है. हर चीज अलग अलग चीज़ें पर होती है, बिकॉज परफॉर्मेंस और जो चीज़ें हैं ये बहुत मैटर करती हैं. तो अभी तुम्हें समझ में नहीं आ रहा होगा, अभी तुम सोच रहे होगे कि यार क्या बोल रहा है, कि या तो डिस्ट्रीब्यूशन तो बहुत आसान होता है. बट थिंग इज कि व्हेन यू जब तुम एक्सपीरियंस करोगे उस चीज़ को, देन यू विल रियलाइज कि लाइक ये कितनी मैटर करती है. अगर तुम एक स्टेंस पे करोगे तो एक स्टेंस में क्या होता है, 1 GB रैम मिलती है. तो लेट से तुम्हारा डेटाबेस 500 MB रैम ले रहा है, योर लैब भी 500 MB रैम, एंड लेट से अचानक से ट्रैफिक आ गया एंड वो रिसोर्स यूज कर रहे हैं, तो हर एक चीज़ों के लिए एक थ्रेड इनवोक होगा या फिर एक प्रोसेस इनवोक होगा, एंड 100,000 प्रोसेस आ गए गलती से, पूरी रैम फुल जाती है. अगर यही चीज़ दो इंस्टेंस होता, एक में डेटाबेस इंस्टॉल होता, एक में तुम्हारी वेबसाइट होस्ट यूज होती, 1000 भी आते ना तुम्हारी वेबसाइट हैंडल कर लेती, क्रैश नहीं होती. दैट्स अ डिफरेंस. लाइक मैं भी पहले यही सोचता था एज अ स्टूडेंट माइंड, बिकॉज हम स्टूडेंट्स भी आते हैं तो हमें क्या करते हैं, वेबसाइट बनानी होती, क्लियर करना होता है, वाई भी नहीं ले रहा है. बट वेन यू क्रिएट एंड ज्वाइन एन ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ पे ऐसा नहीं होता, वहाँ पे हम लोग और डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं. तो वी हैव हर्ड ऑफ डिवाइड एंड कंकर रूल. जितना तुम डिवाइड करोगे एक प्रॉब्लम को, देन यू कैन सॉल्व दैट प्रॉब्लम वेरी एफिशिएंटली एंड वेरी क्विकली. दैट्स हाउ थिंग्स वर्क्स इन ऑर्गेनाइजेशन. तो अब यहाँ पे वी हैव टू चूज इंस्टेंसेस. सो बाई डिफॉल्ट तो जब अमेजन जनरल पर्पज T2 Micro सिलेक्ट करके देता है, तो डोंट गो बाई द नेम ऑफ फैमिली. वो हम डिस्कस करेंगे कि होता क्या है, क्या मतलब है, वाई अमेजन हैव नेम दैट T2 Micro. जस्ट सी की एक CPU है, 1 GB मेमोरी है, एक इंस्टेंट स्टोरेज है जिसका नाम EBS है. नेटवर्क परफॉर्मेंस लो है बिकॉज ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं होता हमें, एंड ये फ्री टीयर के अंदर आती है. तो फ्री टीयर में ये 750 hours देता है. If you go to aws.amazon.com/free, तो तुम्हें लिखेगा कि तुम्हें क्या क्या मिलता है फ्री टीयर के अंदर. तो उसमें लिखा होता है EC2 में आपको 750 hours मिलेगा. जनरली हम क्या सोचते हैं कि 750 हर EC2 इंस्टेंस में मिलेगा. तो लेट से मैंने 2 EC2 इंस्टेंस टिकर कर दिया तो दोनों EC2 को 750 मिलेगा. दैट्स अ रॉन्ग थिंकिंग, ऐसा नहीं होता, वो डिवाइड हो जाएगा टू से. 750 hours टोटल आवर्स फॉर द पर्टिकुलर सर्विस. तो अगर तुमने एक EC2 इंस्टेंस अभी इन्वोक कर दिया है ना, अगर तुम्हें दूसरा इन्वोक करना है, बेटर है कि तुम उसको तो या तो स्टॉप कर दो या फिर क्लोज कर दो, टर्मिनेट कर दो. तो जनरली लोग यही करते हैं एंड दे से कि यार मेरा पैसा लग गया, मेरे डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से ऑटोमेटिक पेमेंट हो गई एंड मेरे पैसे कट गए. AWS इज वेरी कॉस्टली. बट थिंग इज कि व्हेन यू आर डूइंग थिंग्स रॉन्ग, देन हाउ यू कैन हैंडल इट. तो यू सेलेक्ट अ जनरल पर्पज, देन यू गो टू नेक्स्ट कॉन्फिगरेशन. देन अपन ने VPC बनाई थी राइट, एंड ये VPC बाई डिफॉल्ट सेलेक्टेड है. इसमें और सब कुछ है, सिक्योरिटी ग्रुप, नेटवर्क रूल, फायरवॉल, सब कुछ इसी के अंदर है. एंड यू आर टॉकिंग अबाउट अ कस्टम VPC राइट. अगर तुमने कोई कस्टम VPC बनाई हुई तो दे आर इंटरेस्टेड होता है. तो लेट से मैं हर एक चीज़ के लिए अलग VPC बनाता हूँ. मैं आई एम वेरी लाइक सिक्योरिटी कंसर्न्ड हूँ, तो मैं हर एक चीज़ के लिए अलग VPC बनाता हूँ. हर एक को अपना वर्चुअल स्पेस प्रोवाइड करता हूँ. जस्ट लाइक पाइथन में वर्चुअल एनवायरनमेंट होता है, वो VPC को तुम उससे कंपेयर कर सकते हो. तो वो चीज़ है. देन देयर इज सबनेट. तो अगर तुम सबनेट सेलेक्ट करते हो तो पर्टिकुलर सबनेट में वो डिप्लॉय हो जाएगी. अगर नहीं करते हो तो बाई डिफॉल्ट अमेज़न भी चूज आनी होता है. एंड अगर जरूरत पड़ी, इनकेस अगर कुछ परफॉर्मेंस इशू के कारण कोई जरूरत पड़ती है तो दूसरा सबनेट में भी टिकर कर देगा. एंड यू हैव टू नॉट वरी अबाउट ऑल दिस थिंग, लाइक दीज आर कस्टम सर्विसेज. अगर तुम आगे जब एडवांस लेवल पे तुम यूज करोगे देन यू विल यूज दिस थिंग. बस तुम्हें नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट एड स्टोरेज, देन यू विल सी द स्टोरेज थिंग. तो इसमें
यू हैव टू नथिंग वरी अबाउट जस्ट नेक्स्ट करना है बट आई विल एक्सप्लेन की स्टोरेज में क्या कर रहे हैं तो स्टोरेज में दे आर थ्री टाइप ऑफ स्टोरेज जेनरिक पर्पज एस एस डीज आईओ एस एस डीज एंड मैग्नेटिक एस एस डीज जो मैग्नेटिक्स होती हैं ये सारी एस डी डीज होती हैं हार्ड डिस्क होती हैं ठीक है तो लेट्स से तुमको एक किसी को इंस्टेंस ट्रिगर करना है बट तुम्हें इतना कोई परफॉर्मेंस से लेना देना नहीं है यू आर जस्ट डूइंग लाइक तुम डेटा सर्व करते हो थोड़ा बहुत एनालिटिक्स करते हो तो डोंट नीड अस एसएसडी एसएसडी वैसे ही कॉस्ट हाई होती है एंड वैसे नॉर्मली हाई होती है तो सर्वर पे तो और ही हाई होगी एंड उसका भी अवेलेबल कॉस्ट लेती है चीज़ का एंड लेट्स से तुम फ्री टियर से बाहर हो तो फ्री टियर के बाहर हो तो सब कुछ पेड है इवन जीरो डॉट माइक्रो भी पेड है तो लेट्स से तुम मैग्नेटिक यूज करते हो तो उसमें स्लो परफॉर्मेंस आएगी एंड जो प्रोविजन आईओएस एसएसडीज होती हैं दीज आर वेरी लाइक एसएसडी स्पीड मैटर करती है रीड एंड राइट स्पीड ये वो एस एस डीज होते हैं जो जो सबसे ज़्यादा रियल लाइफ प्रोवाइड करती हैं एंड दी आर जनरल पर्पज एस एस डीज लाइक नॉर्मल एस एस डीज होती हैं पावरफुल इनफ फ्रॉम एल दी हार्ड डिस्क एंड तुम्हारे काम आ जाएगी देन यू हैड अ टैग तो जनरली लोग सॉरी जनरली लोग इसको स्किप कर देते हैं बाय क्या बेकार सी चीज़ है हमें क्या लिखना है बट थिंग इज कि जब तुम्हारे पास डैशबोर्ड पे हंड्रेड से इंस्टीट्यूशन होंगे तो मैं देखना है कि मैंने कौन सा इंस्टीट्यूशन फिगर किया था पर्टिकुलर चीज पे तुम कैसे रिकॉग्नाइज करोगे टैग्स हेल्पफुल होते हैं तो जनरली तुम्हें किसी चीज़ को रिकॉग्नाइज करना तो उसी के लिए होता है तो यू कैन हैड अ टैग लाइक इट्स अ की वैल्यू पेयर जैसा की वैल्यू पेयर तो जैसे लाइक नेम एंड आई एम क्रिएटिंग अ वेबसाइट तो लेट्स से मैं वेबसाइट पे कर रहा हूँ तो आई विल राइट वेबसाइट बस एंड यू कैन क्रिएट एज मैनी एज टैग फॉर दैट फायदा ये होगा कि जितना तुम डिफाइन करोगे तो लेट्स आगे सर्चिंग में प्रॉब्लम नहीं आएगी एंड तुम्हें खुद दिक्कत नहीं आएगी कि मैंने इसी टूस में क्यों ट्रिगर किया था लेट्स से तुमने कोई इसी टूस ट्रिगर किया था लेट्स से तुमने पहली बार बिल्कुल वेबसाइट बनाई कुछ सर्विस बनाई मान लो एपीआई बनाई है और तुमने यहाँ पे डिप्लॉय मार दिया एंड वो यूज होने लग गए लेट्स से 300-400 लोग यूज कर रहे हैं दैट्स अ वेरी वेल थिंग अगर तुमने स्टार्टिंग में पहली बार एपीआई बनाया वो यूज कर रहे हैं गलती से तुमने वो बंद कर दिया बिकॉज वो एम्प्टी थी तो दिक्कत आई देन यू हैड अ सिक्योरिटी ग्रुप तो बाई डिफॉल्ट कभी कभार सिक्योरिटी ग्रुप नहीं होता देन यू क्रिएट अ न्यू सिक्योरिटी ग्रुप और यू कैन सेलेक्ट एन एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी ग्रुप तो बाई डिफॉल्ट जब बीपीसी बनता है तो एक सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट होता है तो अब सिक्योरिटी ग्रुप क्या चीज है कुछ नहीं होता रिमोट प्रोटोकॉल्स डिफाइंड होते हैं प्रोटोकॉल्स डिफाइंड होते हैं यू कैन ऑलवेज एड अ रूल लाइक लेट्स से मुझे यूडीपी पोर्ट भी चाहिए एंड लेट्स से 50,000 डाल दिया एंड एनी वेयर डाल दे या फिर तुम माई आई पी भी डिफाइन कर सकते हो पर्टिकुलर आई पी करनी है तो वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर देगा तुम्हारे लिए एनी वेयर जस्ट एड अ रूल एंड सेव इट वो ऑटोमेटिक एड कर देता है तो लेट्स से रिव्यू एंड लॉन्च ये तुम्हें बताएगा एक समरी पेज होगा कि तुमने क्या क्या सेलेक्ट किया है यू कैन ऑलवेज रिव्यू एंड जस्ट से लॉन्च देन इट विल गिव यू पॉपअप कि एग्जिस्टिंग की पेयर नहीं फाउंड हुआ है वॉट इज की पेयर तो जनरली अगर तुम जिस सोल्यूशन पर जाते हो तुम्हें एक यूजर नेम होता है पासवर्ड होता है या फिर यूट्यूब पर जाते हो तुम्हारा एक यूजर नेम होता है पासवर्ड होता है जिससे तुम ऑथेंटिकेट करते हो यहाँ पे ऑथेंटिकेशन की पेयर के थ्रू होती है इज अ प्राइवेट की जो तुम्हारे इंस्टीट्यूशन में रहती है पब्लिक की तुम्हारे पास आती है जो तुम ये बनाते हो एंड व्हेन दिस इज अ मैच थिंग देन ऑथेंटिकेशन हो जाती है एंड तो हर एक रीज़न के लिए मतलब हर एक रीज़न यानी कि जो मुंबई मैंने सेलेक्ट किया था उसके हर एक रीज़न के लिए नए की पेयर बनाना पड़ता है बट ऐसा नहीं है कि तुम 10 इंस्टीट्यूशन बना रहे हो तो 10 इंस्टीट्यूशन के लिए तुम हर एक नया की पेयर बनाओगे नहीं तुम एक ही बार बनाओगे तो लेट्स से क्रिएट अ न्यू इसी टू की पेयर लेट्स से मैंने लिखा माई इसी टू की पेयर
So when you hit a download key pair, वो download हो जाएगा हमारे पास and just say launch instance. वो key pair automatic select होके launch instance है. अगली बार जब तुम इसी instance create करोगे तो automatic selected होगा. So now it's saying that your instance is now launching and you can always you view your instance here. कुछ एक दो मिनट में वो launch हो जाएगा. That's how you launch an EC2 instance in this. And when you want to access that instance, then normal SSH करना पड़ता है. So I will show you जब एक बार trigger हो जाएगा. तब तक हम यहाँ पे आते हैं. So there are different type of instances available: on demand, reserve, spot, dedicated host. So when you are saying that pay you go service है कहीं पे, वो on demand ही होती है. तो जनरली इसी टू कोई भी इसी टू इंस्टेंस होगा या फिर कोई भी इंस्टेंस होगा दे जा कॉस्ट एसिडिटी पर आर कॉस्ट होता है कोई पर सेकंड कॉस्ट लेता है तो वो ऑन डिमांड कॉस्ट होती है दे इज कॉल वन कॉल रिजर्व कॉस्ट तो लेट्स से तुम बहुत लॉन्ग टर्म की सोचते हो तुम्हें तीन साल के लिए एक इसी टू इंस्टेंस चाहिए बट यू वॉन्ट डोंट वॉन्ट टू पे वेरी मच हाई लाइक पेमेंट की तरह पे नहीं कर सकते तुम रिजर्व इंस्टेंस खरीदते हो ये जनरली डिस्काउंटेड रेट पर मिलते हैं एंड वेन यू लाइक जब तुम ऑफ फ्रंट कॉस्ट किसी को देते हो तुम करंट प्राइस पर खरीदते हो तो जैसे अगर आगे प्राइस हाई भी होती है तो यू विल नॉट बी अफेक्टेड तो दैट्स हाउ रिजर्व थिंग्स वर्क्स तो तुम तीन साल के लिए कर सकते हो एक साल के लिए कर सकते हो या पाँच साल के लिए कर सकते हो रिजर्व खरीद सकते हो तो जनरली कंपनी रिजर्व इंस्टेंस खरीदती है बिकॉज वो अप फ्रंट जल्द कॉस्ट पे खरीदती है एंड तुमको बेनिफिट होता है बिकॉज आगे कभी प्राइस हाइक होगा तो दे विल नॉट बी अफेक्टेड बाई दोज़ प्राइसेस देन दीज आर कॉल्ड स्पॉट इंस्टेंसेस स्पॉट इंस्टेंस से आता है अनयूज्ड इंस्टेंसेस तो जनरली तुम इसी टू इंस्टेंस की बात करते हो तो ऐसा नहीं होता कि तुम्हारे लिए कोई सर्वर इंस्टेंस हो रहा है या फिर अलग से ही कोई तुम्हें स्पेस एलोकेट हो रही है इसको वर्चुअलाइजेशन से तो जैसे तुमने 100 गीगाबाइट्स का एक सर्वर खरीदा जिसमें 100 सीपीयू है 100 जैसे टीबी की स्टोरेज है लेट्स से एंड लेट्स से 64 GB या 100 GB मेमोरी है मतलब लेट्स से एंड यूर ट्रिगरिंग EC2 इंस्टेंसेस वो भी t2.micro वाली तो वर्चुअलाइजेशन होती है तो वो क्या करता है उस 100 GB में से एक एक करके बांट देता है एंड जब तुम बांट देता है तो वो एक तुम्हारी स्पेस क्रिएट कर देता है एंड तुम स्पेस में सब कुछ काम करते हो दैट्स एंड इसमें दिक्कत क्या होती है तो लेट्स से अभी क्या मैं बोल रहा था कि t2.micro कर रहा हूँ 1 GB CPU होगा 1 GB RAM होगा 1 GB space होगा राइट तो अब क्या होगा कि अभी तो सब कुछ सही चल रहा था बट लेट्स से अचानक से कस्टमर को नीड थी तो उसने क्या किया 10 CPUs वाला इंस्टेंस इन्वोक किया 10 वाले स्पेस एलोकेट हो गए तो ऐसे करके क्या होगा कि लास्ट में कोई ना कोई स्पेस फेल कर जाती है तो इसी अमेजन क्या करता है उसको स्पॉट इंस्टेंस कैटेगरी में डाल देता है एंड उसको भी 200 साल पर देता है बट थिंग इज कि 70% डिस्काउंट ले लेता है तो लेट्स से अब तुम मशीन लर्निंग कर रहे हो या डीप लर्निंग कर रहे हो एंड तुम्हें चाहिए एक EC2 इंस्टेंस 2 मिनट के लिए या 5 मिनट के लिए ट्रेन करने के लिए तो तुम्हें कोई EC2 इंस्टेंस ट्रिगर करने की जरूरत नहीं है इतनी हाई कॉस्ट की जरूरत नहीं है जस्ट ट्रिगर एंड स्पॉट इंस्टेंस तुम्हारा काम हो जाएगा 70% कम काम होगा तो जो तुम 5 करोड़ दे रहे होगे वही तुम 1 करोड़ दोगे 4 डॉलर बचे ना तुम्हारे करेंगे तो ये रिलायबल इसलिए नहीं होता तो अगर अमेजन को भी जरूरत पड़ेगी तो देवर राइट टू टर्म लेट टाइम तो लेट्स अगर तुम्हारा कोई मॉडल ट्रेन हो रहा है एंड इट टेकिंग इट विल टेक 1 आवर एंड हाफ एन आवर पे तुम्हारा कभी भी टर्म लेट कर देगी तो ये होता है बट जनरली ऐसा मतलब फेस नहीं होता टर्म लेट करती है बट वो लॉन्ग टाइम में करती है तो ऐसा नहीं होता अगर तुम 1-2 घंटे के लिए करना होता ऐसा नहीं होता लॉन्ग टर्म में अगर तुम उसको वेबसाइट ही रन कर रहे हो प्रोडक्शन बेस्ड वेबसाइट स्पॉट इंस्टेंस पे रन कर रहे हो तो दैट्स अ हार्म वो नहीं करते लेकिन हाँ स्पॉट इंस्टेंस को तुम बहुत अच्छे से यूज कर सकते हो बेस्ट थिंग इज तुम अपने पास खुद बिट करते हो तुम अपने पास खुद रखते हो जनरली क्या होता है कि तुम्हें एज्योर पे जाओगे तो तुम बोलोगे कि लाइक उस पर लिखा होगा कि 0.16 डॉलर होगा पर आवर चार्ज होगा या फिर डिस्टोल्यूशन होगा तो 5 डॉलर पर मंथ चार्ज होगा ही होगा पर यहाँ पे ऐसा नहीं है यू बिड योर ओन प्राइस एंड डेडिकेट होस्ट लाइक फिजिकल EC2 सर्वर डिस्टोल्यूशन नहीं करता डेडिकेट होस्ट प्रोवाइड करता है पर आई थिंक सो वो भी वर्चुअलाइजेशन ही करते हैं बिकॉज कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन करनी होती है अगर हर एक कोई बंदे को सर्वर देने लग गया तो फिर काम नहीं होगा
Then there are these type of EC2 instances: DRMCGIFTPX. What these means? Density, D for density, R for RAM, and M for like general purpose apps. Generally, I'm Node.js app banate hain iske liye. Not Node.js app, but I'm just giving an example. It's a general purpose app ke liye hota hai. C for compute, G for graphics, I for IOPS. So let's say you need a high speed storage. Tum big data kar rahe ho. Big data pe tumhara sara kam data hai. Tumhari jo speed hai, uski SSD ki speed chahiye. Bahut zyada high speed chahiye. So then you need an IOPS. F for FPGA, field programming gate array. I don't know about this term, ki field programming gate array kya hota hai, but it's like hardware acceleration. Sometimes to main hardware acceleration chahiye hota hai. हाँ मतलब मुझे नहीं पता है नवर यूज बट द थिंग इज कि हम जस्ट करेंगे बिकॉज दिस टाइप ऑफ इंस्टेंस होते हैं देन देयर इज अ टी चीप जनरल पर्पस स्टोरेज सॉरी पर्पस तो जो हम t2.micro वो किए थे ना दीज आर चीप इंस्टेंसेस तो t2.micro जो था t2.micro टी जो की वर्ड है वो चीप जनरल पर्पस टी फॉर ग्राफिक्स एंड एक्स फॉर एक्सट्रीम मेमोरी समटाइम्स व्हेन अगर तुम किसी ने अपाचे स्पार्क यूज किया होगा तो तुम मेमोरी में कभी कभार कैच करते हो एंड कभी कभार मेमोरी ज्यादा नहीं होती देन दीज आर द मेमोरी बेस्ड इंस्टेंसेस तो अब जैसे यहाँ पे हमारी वेबसाइट अब रन कर रही है सक्सेसफुली देयर इज अ ग्रीन लाइक देयर स्टेटस चेक लाइक 2x2 चेक एंड देयर इज अ ग्रीन सिंबल हियर टू व्हेन यू से कनेक्ट ये तुम्हें एक पूरा डिटेल इंस्ट्रक्शन देगा कि तुम्हें कनेक्ट कैसे करना है सबसे बड़ी दिक्कत यही आएगी यार पहली बार AWS पे आया हूँ पहली बार लॉन्च इंस्टेंस किया कनेक्ट कैसे करना है मुझे तो भाई वेबसाइट लॉन्च करनी थी कनेक्ट कैसे करना है तुम या तो गूगल सर्च करोगे स्टैक ओवरफ्लो पे जाओगे पर नहीं आने तो तुम्हें यहीं पे देता है जस्ट कॉपी पेस्ट तो जनरली तुम्हारे पास पहले से SSH क्लाइंट होना चाहिए तुम्हारे पीसी में सो दैट यू कैन ऑलवेज कनेक्ट योर पीसी अगर नहीं है विंडोज लैपटॉप है तो यू यूज पुटी देन की चाहिए होती तुम्हारी जो तुमने अभी डाउनलोड की थी तो अब मैंने ये नाम रखा था माई EC2 पी एम डॉट तो डॉट पी एम इज जस्ट एन एक्सटेंशन फॉर लाइक जब हम कोई EC2 की बनाते हैं तो डॉट GPG होता है वैसे ही वैसे ही एंड द थिंग इज कि योर की मस्ट नॉट बी पब्लिक व्यूएबल कोई पब्लिकली व्यू नहीं कर सकता इसलिए वी गिव अ परमिशन ऑफ 400 तो इट्स अ रीड ओनली परमिशन एंड देन टू कनेक्ट अ इंस्टेंस हमारी उसने ऑटोमेटिक डिसाइड टिकट कर लिया कि मेरी पब्लिक आईपी प्रूफ फॉर एड्रेस था जस्ट लाइक अ डोमेन है सिंपल डोमेन है एंड इसने एग्जांपल दिया है एग्जांपल नहीं है जस्ट इसे कमांड SSH स्पेस आई तुम्हारे की का नाम तुम्हारे EC2 जनरली हम लोग जब कोई अपन AWS मशीन यूज कर रहे होते तुम्हारे यूजर नेम यूज होता है तो यहाँ पे EC2 डैश यूजर नेम होता है एट द रेट वो एड्रेस डाल दो तुम्हारा EC2 कनेक्ट कर जाएगा एंड जब मैं अभी टाइप ऑफ इंस्टेंसेस की बात कर रहा था देन यू कैन सी t2.micro, t2.micro, t2.small, t2.medium, t2.large, t2.xlarge. दीज आर दीज इंस्टेंसेस जो चीप है जनरली माइक्रो में सारा काम हो जाता है बट कोई लेट्स से डीप लर्निंग या मशीन लर्निंग कर रहा होता है यार मॉडल्स बना रहा होता है तो उसको ग्राफिक चाहिए होते हैं लाइक ग्राफिक पावर चाहिए होता है या बहुत ज़्यादा कंप्यूट पावर चाहिए होती है देन वी इन्वोक पी सीरीज इंस्टेंसेस जो ग्राफिक इंस्टेंसेस होते हैं बट द थिंग इज कि उसमें कॉल ज़्यादा लगती है दैट्स वेयर माइक्रोसॉफ्ट एज्यूर कम्स इन द पिक्चर तो जो AWS है AWS समटाइम्स बिकम वेरी वेरी कॉस्टली बिकॉज यार ग्राफिक्स है ग्राफिक कार्ड चल रहा है पीछे एंड दे चार्ज यू वेरी वेरी हाई कॉस्ट तो चलो फिर चीप है बट वो लाइक $0.19 $0.8 या $1 तक भी जा सकता है तो $1 अगर तुम पर आर दे रहे हो एंड तुम्हारा मॉडल बहुत देर तक चल रहा है 8-9 घंटे चल रहा है तुम बहुत कॉस्ट दे दोगे एंड तो माइक्रोसॉफ्ट एज्योर इससे भी कॉम्पिटेटिव प्राइस देता है इससे भी कम प्राइस में सब कुछ काम कराता है दैट्स वाई मशीन लर्निंग के लोग माइक्रोसॉफ्ट एज्योर पे जाते हैं AWS पे नहीं आते जितने भी कैगल ठीक है यहाँ पे जो कैगल पे जितने भी डेटा साइंस करते हैं या फिर मशीन लर्निंग के लिए कर्नल्स लोड करते हैं सारे के सारे माइक्रोसॉफ्ट एज्योर पे जो भी करते हैं AWS से कोई नहीं आता बिकॉज इट्स वेरी एक्सपेंसिव सो जो जो सीरीज थी वो मेन चॉइस थी लाइक जनरल पर्पज एप्स के लिए तो ये सारी वही चीज़ है
बट द थिंग इज कि हाउ टू रिमेम्बर कि यार सी क्या है, कंप्यूटर ये कैसे पता चलेगा, ये याद कैसे रहेगा. तो देयर इज वन थिंग कॉल्ड रिमेम्बरिंग फॉर्मूला. सो मैकडोनल्ड्स अपन सब गए हैं तो मैक याद रहता है. तो डॉक्टर मैक गिफ्ट पी एक्स याद है. डॉक्टर यानी डी आर डेंसिटी, डी से डेंसिटी, आर से रैम. मैक एम सी मेन चॉइस जनरल पर्पज, सी से कंप्यूट. गिफ्ट जी आई एफ टी, जी से ग्राफिक्स, आई से आई ओप्स. एफ से तो मैं याद नहीं रहेगा, यू कैन ऑलवेज लीव की एफ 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 टी जी है, हर एक को याद नहीं रहता. बट टी इज फॉर चीफ जनरल पर्पज एंड पी एक्स फॉर पी फॉर ग्राफिक्स. जनरली जी होना चाहिए था बट उन्होंने नामकरण टी पे किया है, आई डोंट नो व्हाई बट किया है. तो पी इज फॉर ग्राफिक्स एंड एक्स फॉर एक्सट्रीम मेमोरी. तो हाउ यू दिस दिस वे यू कैन रिमेम्बर डॉक्टर मैक गिफ्ट पी एक्स, ये हर कोई याद रख सकता. यार जो जी है ना वो जो ग्राफिक लगा, मतलब मुझे एक्चुअली ज्यादा डिफरेंस नहीं पता एक्चुअली. अगर ऑन सीरियस होना बताऊं तो आई नेवर यूज दैट, तो इफ यू गो टू AWS डॉक्यूमेंट ज्यादा पता चलेगा. बट इन माय ओपिनियन जो भी AWS की मशीन लर्निंग सर्विस है वो AWS सेल्स में था, वो पी सीरीज इंस्टेंस यूज करती है एंड जी भी यूज करती है. तो इट्स लाइक ना कम पावर, कम ग्राफिक पावर होगी, पी वाले में सबसे ज्यादा हाई पावर होगी. वही हो गया जो ग्राफिक्स में NVIDIA 150MX आता है, ग्राफिक्स पर 1060-1080 भी आता है, वो महंगे होते हैं, सस्ता होता है, तो वही कंपैरिजन होगा. बट आई रियली डोंट नो कि क्या होता है, बट यू कैन ऑलवेज गो टू इट. सो दिस कॉल EC2 कंटेनर सर्विस. डॉकर किसने यूज किया हमें एंड क्यूबरनेटीज, ठीक है. कंटेनर पता है सबको, कंटेनर पता है. कंटेनर को ऐसा समझ लो कि यार पाइथन यूज करते हो, वर्चुअल एनवायरनमेंट बनाए, वर्चुअल एनवायरनमेंट क्यों बनाते हैं सुना नहीं देगा. हाँ कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, बिकॉज अगर तुम प्रीवियस वाली वर्जन यूज कर रहे हो और तुम्हारे लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल्ड है तो तुम्हें इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, तुम एक वर्चुअल एनवायरनमेंट ले सकते हो. वो क्या है, वर्चुअल एनवायरनमेंट है. कंटेनर इज लाइक दैट ओनली, खुद का एनवायरनमेंट होता है आपका, कोई कंटेनर को तुम ऐसे विजुलाइज कर सकते हो. एक दो तरह के स्केल होते हैं, वर्टिकल स्केलिंग और हॉरिजॉन्टल स्केलिंग, ठीक है. एक होता है कि 10 EC2 इंस्टेंस इन्वोक कर दो, एक होता है कि EC2 सिर्फ एक ही रखो बट उसका साइज इंक्रीज कर दो. और अमेज़न अपने आप करते हैं, अमेज़न के जो डेवोप्स है ना, डेवोप्स नहीं बेसिकली पहले इंजीनियर्स, उन्होंने सर्विस लिखी हुई है जो ऑटोमेटिक डिसाइड करते हैं कि हमें हॉरिजॉन्टल स्केलिंग करनी है वर्टिकल स्केलिंग. But I think so, वो दे ऑप्शन देता हुआ कि you have to use vertical scaling or horizontal scaling. Because मैंने यूज़ नहीं किया है, जब भी ऑटो स्केल करना होता है तो ऑटोमेटिक अमेज़न खुद ही करता है. तो दैट्स अ वेरी क्वेश्चन, सॉरी मैं आई विल गेट बैक टू यू. सो या EC2 कंटेनर सर्विस है. तो पहली बार जितनी भी AWS सर्विसेज होती है इसके लिए सर्वर चल रहा होता है, सारे EC2 इंस्टेंस यूज कर रहे होते हैं बैकेंड. तो डेटा अगर मैं बोलता हूँ डेटाबेस है, पीछे EC2 इंस्टेंस चल रहा है, ठीक है. तो वैसे ही जो कंटेनर सर्विस है ये भी पीछे EC2 इंस्टेंस यूज करती है, बट एक कंटेनर डिप्लॉय करने के काम आती है. तो डॉकर इज अ वेरी पॉपुलर कंटेनर सर्विस जो हम लोग डिप्लॉय करते हैं, तो हम वो यूज करते हैं. तो बेसिकली यू कैन डिप्लॉय योर एप्लीकेशन ऑन EC2 इंस्टेंस विद इन अ कंटेनर यूजिंग डॉकर. तो EC2 कंटेनर सर्विस है. इलास्टिक बीनस्टॉक, यार नाम अजीब सा है पर हीरोकु सब ने यूज किया, राइट. हीरोकु क्या करता है, हीरोकु तुम्हारी ऐप की एनवायरनमेंट खुद देखता है. पाइथन होगा तो पाइथन बेस डिप्लॉय मार देता है, नोड जीएस होगी तो नोड जीएस पर डिप्लॉय मार देता है. ये अमेज़न का हीरोकु है, इसी तो इलास्टिक बीनस्टॉक, ठीक है भाई. जो भी मैं बताऊंगा ना आज, सब कुछ फ्री टियर में आता है, सब कुछ फ्री टियर में आता है. अगर जहाँ पे भी कॉस्ट होगी आई विल टेल यू कि यहाँ पे कॉस्ट है, डोंट इन्वोक इट. जैसे मैंने गार्ड ड्यूटी का बताया था, तो ये अमेज़न का हीरोकू है,
ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट करता है कोड क्या है, पाइथन में लिखा है, नोड जीएस में लिखा है, सी शार्प में लिखा है, जावा लिखा है, एंड ऑटोमेटिक डिटेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक डिप्लॉय मार देता है. एंड द बेस्ट थिंग इज कि तुम्हें ना लोड बैलेंसर कंसीडर करना है, ना ऑटो स्केलिंग कंसीडर करनी है, ना कुछ कंसीडर करना है, सारा काम कुछ करके देता है. नहीं किया था, नहीं किया था हमें, कंसीडर नहीं किया था हमें, सिर्फ इसी को इंस्टेंस क्रिएट किया था. अगर अमेज़न लोड बैलेंसर करने को दे देगी, लेट्स से तुम्हें लोड बैलेंसर दे देगा, हर चीज की कॉस्ट है. अमेज़न में कुछ भी यूज करोगे ना, कॉस्ट देनी पड़ेगी तुम्हें, तो लोड बैलेंसर की कॉस्ट होती है. तो दैट्स व्हाई अमेज़न हर चीज को अलग रखती है. तो जो लैम्डा, सो सर्वरलेस कौन जानता है? सिंपल बात में बताऊं तो बेसिकली पीछे सर्वर ही चल रहा था, इसी टू देखना है. जो मैंने कहा कि हर जगह इसी टू से चल रहा होता है, चल तो इसी टू से रहा होता है, बट यहाँ पे तुम सिर्फ तुम कोड पे ध्यान देते हो, नॉट इन लाइक तुम इसी टू इंस्टेंस में क्या होता है कि 24/7 चलता है, 24/7 लैम्डा में जितना तुम यूज करोगे उतना ताकत होगी. तो लैम्डा इज लाइक कि तुम इसको ये कह सकते हो कि तुम कंटेनर होता मान से कंटेनर में समझा जाए कि कंटेनर इज लाइक वर्चुअल एनवायरनमेंट इन पाइथन, जैसे पाइथन यूज किया है एंड जैसे रॉकेट यूज करो उसको पता ही है. तो बेसिकली कंटेनर इनवोक होता है एंड लेट्स से तुम्हारे कोड को 200 MB की मेमोरी चाहिए या फिर 500 MB की मेमोरी चाहिए, उतनी मेमोरी यूज होगी, तुम्हारा कोड रन होगा, कोड रन होने के बाद आउटपुट आएगा एंड वो स्टॉप हो जाएगा. इसमें डिफरेंस क्या हुआ, ना तुम्हें ऑपरेटिंग सिस्टम का ध्यान रखना है, ना तुम्हें लेट्स से तुम डेटाबेस यूज कर रहे हो तो तुम्हें ये भी ध्यान रखना कि तुम कौन सा डेटाबेस यूज कर रहे हो, तुम्हें कुछ ध्यान नहीं रखना बेसिकली, जस्ट हैव टू वरी अबाउट द कोड. तो अब हाँ क्वेश्चन बिकॉज यार देख 24/7 चल रहा है, हर दिन का तेरा 10 डॉलर कॉस्ट आ रही है, लेट्स से यहाँ पे हर दिन की कॉस्ट तेरी 0.16 डॉलर आ रही है. Because तुम क्या कर रहे हो, 24/7 ही चला रहे हो, जितना तुम्हें चाहिए जब चाहिए तब चला रहे हो. एंड स्केल ऐसे करता है कि यार मैं मार्कर नहीं रहता, आई विल एक्सप्लेन बेटरली, बट तुम मेरे हैंड से ले लो. लेट्स से तुम्हारा एक फंक्शन था एंड यहाँ पे 3 यूजर्स हैं, तो ये फंक्शन में तुमने कोड लिखा हुआ है, मतलब ये लैम्डा पे तुमने कोड लिखा हुआ है, तीनों ने इन्वोक किया, तो 3 लैम्डा ट्रिगर होंगे एंड तीनों में वो कोड रन होगा, तीनों को कोड आउटपुट जाएगा. तो लेट्स 1000 यूजर्स इन्वोक करते हैं तुम्हारे लैम्डा को, तो 1000 लैम्डा फंक्शन चलते हैं. जैसे इसी रो में जो परफॉर्मेंस मिलती है सस्ता नहीं दे रहे ना, सस्ता नहीं दे रहे, तुम इसमें उतना ही पे करते हो जितना तुम यूज करते हो. जो अच्छा अलेक्सा किसने यूज किया हुआ है या सुना होगा या देखा होगा, अलेक्सा सर्वर पे नहीं चलती, सर्वरलेस है. अलेक्सा अगर लेट से पूरी दुनिया में किसी ने भी अलेक्सा नहीं कहा ना, तो अलेक्सा एग्जिस्ट ही नहीं करती है, ऐसा है. तो लेट से मैंने कहा अलेक्सा व्हाट्सअप वेदर टुडे, अलेक्सा लैम्डा के पास जाएगी, पूछेगी लैम्डा से, लैम्डा में कोड रन होगा, लॉजिक लूप भी लिखा होगा, लेट से API कॉल हो रही है accuser.com को, API कॉल होगी, रिस्पॉन्स आएगा, रिस्पॉन्स अलेक्सा के पास जाएगा, लैम्डा फंक्शन बन जाएगा.
That's the beauty. And now companies and organizations are moving from container to Lambda serverless thing. And sirf Amazon hi serverless provide nahi karta. Azure Google mein cloud functions hai aur Azure mein bhi hai. Lambda naam mujhe Azure mein naam nahi pata but Azure mein bhi hai. So all cloud providers are now providing serverless thing. And there are various startups that provide serverless thing. Yeah, production area. Log use kar rahe production. Paytm use karta. And they have reduced their cost up to 40%, 40-50%. Like aadhi ho gayi yaar cost. Aur kya chahiye? Jitne dekho, tum har ek insaan ki hoti ki kam cost mein sara kaam ho jaye. So Lambda to main de raha. But the thing is, ki Lambda mein normal code nahi likhna hota. So everything is a event. So agar tum kuch bhi kar rahe ho, tumhare liye event hoga, Lambda ke liye event hoga. So जनरली तुमने सास सुना होगा पास सुना होगा तो ऐसे पास होता है फंक्शन एज अ सर्विस वो लैम्डा है सर्वरलेस है एंड सर्वरलेस से कभी कभार लोगों की बहुत बड़ी गलतफहमी होती है कि सर्वरलेस बोला तो ये सर्वर ही नहीं चल रहा ऐसा नहीं है कभी कभार लोग ये भी बोलते हैं कि अगर एक लैम्डा इन्वोक हो रहा था एक EC2 इंस्टेंस इन्वोक हो रहा है ये भी रॉन्ग है एक EC2 इंस्टेंस में थाउजेंड्स ऑफ लैम्डा रह सकते हैं And there is one limitation. Lambda function, if it exceeds 5 minutes, it will terminate. So if your code is taking more time than 5 minutes, so you have to break the code in 2 Lambda functions and both run. Backend will only Lambda function. Lambda function is a defined architecture that takes an event. It responds to one event. So you have to write it. So let's say there is an app. वो 10 मिनट से ज़्यादा ले रही है लेट्स से वो मल्टीपल एपीआई कॉल करती है और हर एक एपीआई कॉल की वजह से वो 10 मिनट से ज़्यादा ले रही है मतलब 5 मिनट से ज़्यादा ले रही है देन यू हैव टू ब्रेक दोज एपीआई कॉल्स इन टू फंक्शंस एंड देन उसको कंबाइन करके एक किसी तीसरे लैम्डा में डालना पड़ेगा स्टिल इट्स कॉस्ट बच जाएगी तुम्हारी बिकॉज वो कुछ मिनट के लिए 5 मिनट के लिए रन हुई तो 5 मिनट प्लस 5 मिनट 10 मिनट 10 प्लस 5 मान लो 10 और 5 भी नहीं हुआ 1 मिनट के लिए रिस्पॉन्स देना होगा वापस यूजर को तो 11 मिनट तो तुम 11 मिनट का पैसा दिया तुमने EC2 server पे 24/7 चल रहा था सर्विस तो उसको बड़ा पैसा नहीं दे रहे तो दैट्स हाउ लैम्डा वर्क्स तो यहाँ पे मैं लिखा भी है इट्स एन इवेंट ड्रिवन कंप्यूट सर्विस ये इवेंट को ही रिस्पॉन्स करती है तो यू कैन थिंक ऑफ कि वो हर एक इवेंट को रिस्पॉन्स कर रही है एंड एज अ कंप्यूट सर्विस टू रन योर कोड इन रिस्पॉन्स टू HTTP रिक्वेस्ट वो API गेटवे यूज करती है एंड API कॉल्स होती है तो किसी भी लैम्डा को ट्रिगर करना है तो ऐसा नहीं है कि तुम लैम्डा को डायरेक्टली ट्रिगर कर रहे हो जैसे इसी टू इंस्टेंट ट्रिगर करना होता है अगर तुम्हें इसी टू इंस्टेंट क्वेरी करनी है तुम आईपी एड्रेस डाल दोगे क्वेरी कर लोगे जैसे तुमने एक API लिखी है जो रूट पे कॉल करते हो तो हेलो वर्ल्ड रिटर्न करता है तुमने वही जो API है वो सिंपल जो नोड जैसा फ्लास्क इसमें भी लिखी है डिप्लॉय मार रखी है तुमने इसी टू इंस्टेंस में तो तुम इन्वोक करोगे तो तुम डायरेक्टली उस URL पे जाओगे और वो एंटर मारोगे एंड वो तुम्हें रिटर्न कर देगा हेलो वर्ल्ड लैम्डा में ऐसा नहीं है लैम्डा को ट्रिगर करने के लिए एक API गेटवे चाहिए होता है तो API गेट में कौन कौन से होता है गेट डालते हैं पोस्ट रिक्वेस्ट डालते हैं पुट डालते हैं ऑप्शन डालते हैं राइट तो वही चीज़ कंफिगर करनी होती है इसमें तुम्हें बस ये कंफिगर करना होगा कि गेट रिक्वेस्ट डाल रहे हैं गेट रिक्वेस्ट पे ये लैम्डा फंक्शन ट्रिगर होना चाहिए तो गेट रिक्वेस्ट यानी कि हम रूट पे डाल रहे हैं तो हम ऑप्शन में सेलेक्ट करेंगे गेट एंड देन रूट पे जाएंगे एंड फिर हम सेलेक्ट करेंगे सोर्स कि जब गेट रिक्वेस्ट आएगी तो होना क्या चाहिए कहाँ जाना चाहिए उस रिक्वेस्ट को तो बस ऐसा केस सिनेरियो भी बन सकता है कि सर्वर लेस सर्वर से ज्यादा महंगा पड़ जाए नहीं ऐसा हो नहीं कभी लेकिन नहीं लोड होगा या दिक्कत ये है कि ये 5 मिनट तक तो होता टाइम पीरियड बट थिंग इज कि ये तुम्हें एक बेनिफिट दे हमें एक बेनिफिट देता है अब पहले क्या करते थे हम लोग की हर चीज एक ही काम एक ही बार में करने की कोशिश करते थे तो वो टाइम लेती थी ठीक है एंड लेट्स से अगर अगर हम बेसिक सा एग्जांपल ले लें ई कॉमर्स वेबसाइट का तो कार्ट सिस्टम चल रहा है एंड कार्ट सिस्टम मतलब कार्ट में हम ऐड करते हैं एंड प्रोडक्ट लिस्टिंग पेज है
ये दोनों अलग अलग सर्विस हैं, तो अभी क्या करते हैं लोग माइक्रो सर्विसेज बनाते हैं एंड वो अलग अलग कंटेनर्स में डिप्लॉय करते हैं। तो इंस्टेड ऑफ जैसे आप क्या कर रहे थे कि आप पूरी पूरी वेबसाइट इसी टू में डिप्लॉय कर रहे थे, ठीक है, पहले लोग यही करते थे, मतलब पहले के लेसेंस की पहले जनरेशन के लोग यही करते थे, देन कंटेनर्स आए, देन कंटेनर्स आए। तो अब कंटेनर्स का फायदा ये हुआ कि अब तुम्हें सारा काम एक साथ नहीं करना, यू कैन डिवाइड योर काम। तो लेट्स से कभी कभार प्रोडक्ट लिस्टिंग पेज पे ज़्यादा ट्रैफिक आ गया तो प्रोडक्ट लिस्टिंग पेज पर ट्रैफिक होना चाहिए, ना कि बाकी पेज पर ट्रैफिक होना चाहिए, यानी कि तुम्हारा जो कार्ट है उस पर तो कुछ होना नहीं चाहिए, कि तुम सिर्फ प्रोडक्ट देख रहे हो तो वो क्यों चले, वो फंक्शन ही क्यों, मतलब वो प्रोग्राम ही क्यों चले, वो लॉजिक भी क्यों चले, तुम्हारे कैसे रन होता है, लाइक स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा लॉजिक रन होता है, पूरा कंपाइल होता है, रन होता है, इसमें नहीं होता। इसमें क्या होता है कि तुम्हारा जो तुमने कोड लिखा है कि तुम्हें प्रोडक्ट दिखाना है, प्रोडक्ट दिखाने वाला ही कोड करेगा, एंड लेट्स से ट्रैफिक से प्रोडक्ट को दिखाने वाली क्या अगर ट्रैफिक की वजह से वो स्केल होगा। देन कंटेनर तो सर्वरलेस पे आए, काम हम वही कर रहे हैं, कोड को डिवाइड कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट माइक्रो सर्विस में डाल रहे हैं, बट इसमें क्या होता है कि आप फंक्शंस लिख रहे हो, आप इवेंट बेस्ड काम कर रहे हो, यानी कि amazon.com पे लेट्स से मैं 1+6 खरीदने गया तो मैं पहले क्या करूँगा, सबसे पहले amazon.com खोलूँगा, अगर मुझे होम पेज पे कुछ नहीं दिख रहा होगा तो मैं जाऊँगा सर्च बार पे, मैं 1+6 सर्च करूँगा तो मुझे ऑटोमेटिक रिकमेंडेशन देगा, वो पर सिलेक्ट करूँगा एंड देन ऐड टू कार्ट करूँगा, राइट। तो इसमें कितनी कॉल्स हुई, पहले मैं amazon.com पे गया तो एक कॉल, दूसरा जब मैं सर्च किया तो दूसरी कॉल हुई, एजैक्स रिक्वेस्ट मारी होगी, जो भी रिक्वेस्ट मारी होगी पीछे डाटा पर्सन लिस्ट किया, सेकेंडली जब उसने पूरा पेज डिस्प्ले किया सर्च करने के बाद, तीसरा जब मैंने 1+6 का पेज खोला, चौथा पांचवा ऐड टू कार्ट किया, इससे जब पांच इवेंट एंड इससे 5 लैम्डा बोनस फिगर होगा। अगर सर वाले को अगर तुमने नॉर्मली जनरिक ऐप लिखी है, पांचों के पांचों एक साथ होंगे इररिस्पेक्टिव। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड कि क्यों ये बेनिफिशियल है, जो जो चीज़ तुम्हें चाहिए वो चीज़ रन होगी, बेफालतू चीज़ें नहीं रन होगी, बेफालतू रिसोर्स खराब नहीं होगा हमारा, अब बेफालतू हमें पैसा नहीं देना पड़ेगा। उससे आगे बढ़े ना, नेक्स्ट जनरेशन नहीं है, कंटेनर्स के बाद लैम्डा आता है। तो पहले था फिजिकल सर्वर पे सारा काम होता था, ठीक है, फिजिकल सर्वर से हम मूव हुए क्लाउड, क्या नाम है, सर्वर प्रोवाइडर्स पे, जो डिजिटल ओशन है, गोडैडी है, उन पे मूव हुए, देन हम मूव हुए कंटेनर्स पे, बिकॉज भाई मेरा पैसा ज़्यादा लगता था तो कंटेनर्स से, तो मैं कंटेनर्स पर डिप्लॉय कर रहा हूँ क्योंकि मेरी दिक्कत नहीं आएगी, मैं स्मॉल स्मॉल प्रॉब्लम्स तोड़ रहा हूँ। अब कंटेनर्स सर्वरलेस पे जा रहे हैं, कंटेनर्स में क्या होता है कि तुम्हारा किसी भी इंस्टेंस चलता ही है, तुम्हारा सर्वर 24/7 चलेगा, बट थिंग इज कि दे रिजाइडिंग इन अ ओन एनवायरनमेंट, बस यही फर्क होता है, उन्होंने प्रॉब्लम को डिवाइड कर दिया सब पार्ट में, बट चल तो 24/7 रहे ना, फायदा तो नहीं हो रहा, पर फर्क इतना पड़ रहा है कि परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी हमारी, बट कॉस्ट ऑप्टिमाइज नहीं हुई, कॉस्ट ऑप्टिमाइज सर्वरलेस कर देते हैं। एंड नाउ अगर तुम अपनी सारी की सारी जो भी तुम सीख रहे हो सर्वरलेस पे कर रहे हो एंड यू आर गोइंग फॉर आउट गोइंग की जॉब